आज हम बना रहे हैं खांडवी। इसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए बेसन, 1 कटोरी दही, थोड़ा सा अदरक बारीक कटा हुआ, थोड़ी सी चीनी, थोड़ा सा नमक, थोड़ी सी हल्दी, और पीस लेते हैं। ये देखिए हमने पीस लिया है। ग्लास डालेंगे से पानी, पतला बैटर बनाना है एकदम। गैस ऑन करेंगे। अब इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। लगातार इसको चलाते रहना है, छोड़ना नहीं है, नहीं इसमें लम्स बन जाएंगे। अभी जैसे थिक होता जा रहा है, इसको चलाते रहना है। अभी और गाढ़ा होएगा। लगातार इसको चलाते रहना है, रुकना नहीं है, इसमें लम्स बन जाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये हो चुका है गाढ़ा। ये अब हम थाली तैयार है हमारी। इस तरह से फैला लेना है। देखिए फ्रेंड, जब तक हम पन्ने का तैयार करते हैं, तड़के के लिए पहले हम चाहिए ऑयल। राई,
करी पत्ता, हरी मिर्च, बन करके हो चुका है तैयार। तब तक हम इसको काट लेते हैं। इसके बाद लेंगे नारियल, धनिया, चला लेंगे नारियल, थोड़ा थोड़ा रोल। जो हमारा बचा हुआ है हमने इसको खट्टा करने के लिए थोड़ा नींबू डाला है, क्योंकि हमारा दही खट्टा नहीं था। देखिए फ्रेंड्स, हमारी खांडवी बन करके तैयार। आइए इसको खाते हैं।